नमस्ते दोस्तों, आज मैं बताऊंगा कि आईफोन्स में अगर आप दूसरे ब्रांड के ईयरफोन यूज़ करते हो तो कभी-कभी आपको साउंड प्रॉपर से नहीं आता है और ये सेम प्रॉब्लम पबजी में भी देखने को मिलता है। तो उसको ठीक कैसे करें? तो उसको ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग्स में, फिर साउंड एंड हैप्टिक्स पे टैप करना है, उसके बाद हेडफोन सेफ्टी पे टैप करना है और आपको रेड्यूस लाउड साउंड्स को ऑन कर देना है और ऑन करते ही आपको 90 डेसिबल्स दिखेगा, उसको आपको 100 डेसिबल्स कर देना है और आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और हाँ गाइज, ये मेरा पहला वीडियो है, प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करना।